श्रोतागण को जय सिया राम। मंगल भवन मंगलहारी, तबहु से दशरथ अजुर बिहारी। उदासीन अरि मीत हित, सुनत जरई खल रीत। जानि पानि जुग जोड़ी, जन बिनती करहीं सप्रीत। दुष्टों की ये रीत है कि वे उदासीन शत्रु अथवा मित्र किसी का भी हित सुनकर जलते हैं। ये जानकर दोनों हाथ जोड़कर ये जन प्रेम पूर्वक उनसे विनय करता है। मैं अपनी दिस कीन निहोरा, अतिन निज ओर न लाऊं भोरा। वायस पलि अहि अति अनुरागा, अहोय निरामिष कबहु की कागा। मैंने अपनी ओर से विनती की है, परंतु वे अपनी ओर से कभी नहीं चूकेंगे। कौओं को बड़े प्रेम से पालिए, परंतु वे क्या कभी मांस के त्यागी हो सकते हैं। बंधु संत असज्जन चरना, अदुख प्रति अभय बीछ कहु वरना। बिछुरत एक प्राण हरि लेहि, अमिलत एक दुख दारुण देहि। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं, परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वो अंतर ये है कि एक संत जो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और संतों का मिलना उपजहि एक संग जग माही। जलद जोंक जिम गुण बिलगाही, सुधा सुरासम साध असाधु। जनक एक जग जलध अगाधु। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है, किंतु जोंक शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगती है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला है और असाधु मदिरा के समान मोह प्रसाद और जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों को उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। भल अन भल निज निज कर तूती, अलहत सुजस अपलोग विसूती। सुधा सुधा कर सुरसर साधु, गरर अनल कलिमल सर व्याधु। गुण अवगुण जानत सब कोई, अजो जहि भाव नीक तहि सोई। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत चंद्रमा गंगा जी और साधु एक विष। अग्नि कलयुग के पापों को नदी अर्थात कर्मनाश और हिस्सा करने वाला व्याध। इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो भाता है उसे वही अच्छा लगता है। मंगल भवन अवंगल हारी, तबहु से दशरथ अजुर बिहारी। भलो भलाई ही पैलही, लही निशाचहि नीच। सुधा सराही अमृता, गरल सराही मीच। भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीच नीचता को ही ग्रहण किए रहता है। अमृत की सराहना अमर करने में होती है और विष की मरने में। खल अघ अघुन साधु गुण गाहा, उभय अपार उदद अवगाहा। तेहि ते कछु गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग न बिनु पहचाने। दुष्टों के पापों और अवगुणों की और साधुओं के गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र है। इसे से कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है।
क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता है। भले हु पोच सब विधि उपजाए, अगनि गुण दोष वेद बिलिल गाए। कहीं वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अवगुण साना। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए हैं, पर गुण और दोषों को विचार कर वेदों ने उनको अलग अलग कर दिया है। वेद, इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की ये सृष्टि गुण और गुणों से सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, असाधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देव उच्च अरु नीचु, अमियो सुजीवन महु निमीचु। माया ब्रह्म जीव जगदीशा, अलक्ष्य अलक्ष्य रंक अवनीशा। काशी मग सुरसर कर्मनाशा, अमरु मारो महिदेव गवासा। सरंग नरग अनुराग विरागा, अनिगमा निगमागम गुण दोष विभागा। दुख सुख पाप पुण्य दिन रात, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देवता ऊंच नीच, अमृत विष जीव सुंदर जीवन मृत्यु। माया ब्रह्मा जीव ईश्वर संपत्ति दरिद्रता रंक राजा। काशी मगध गंगा कर्मनाश, मारवाड़ मालवा ब्राह्मण। कसाई स्वर्ग नरक अनुराग वैराग, ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में हैं। वेद शास्त्रों के उनके गुण वेदों का विभाग कर दिया गया है। मंगल भवन अमंगल हारी, अतब से दशरथ अजुर बिहारी। जड़ चेतन गुण दोषमय, विश्व कीन करतार। संत हंस गुण गरहि पै, परिहर बार विकार। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोषमय रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब देह विधाता, अतब तज दोष गुण मनुराता। काल स्वभाव कर्म बरियाई, अभलो प्रकृति बस चुकई भलाई। विधाता जब इस प्रकार का हंस सा विवेक देते हैं, तब दोषों को छोड़कर मन गुणों में अनुरक्त होता है। काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले ही लोग साधु भी माया के बस में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारी हरिजन जिम लेही, दलिह दुख दोष विमल जसु देही। खलह करहि भल पाय सुभंगु, अमिटय न मलिन स्वभाव अभंगु। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे ही दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी संग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। लख सुबेख जग वंचक जेहू, अबेश प्रताप पूजहि तेहू। उधरहि अंत न होय निबाहु, अकाल नेम जिम रावण राहु। जो वेशधारी ठग हैं, उन्हें भी अच्छा साधु सा वेश बनाए देखकर वेश के प्रताप से जगत पूजता है, परंतु एक न एक दिन वे चौड़े आ ही जाते हैं। अंत तक उनका कपट नहीं निभाता, जैसे काल नेमी रावण और राहु का हाल हुआ। कि एहू कुबेशु साध सन्मानु, अजिम जग जामवंत हनुमानु। हानि कुसंग सु संगति लाहू, अलोकहु वेद विदित सब काहू। बुरा वेश बना लेने पर भी साधु का सम्मान ही होता है, जैसे जगत में जगदम्बा और हनुमान जी का हुआ।
बुरे संग से हानि और अच्छे संग से लाभ होता है। ये बात लोक और वेदों में सभी लोग इसको जानते हैं। गगन चढ़े रज पवन प्रसंगा, अकी चहि मिलहि नीत जल संगा। साध असाधु सदन सुख सारी, असुम रहि राम देह गन गारी। पवन के संग से धूल आकाश पर चढ़ जाती है और वहीं नीच की ओर बहने वाले जल के संग वे कीचड़ में मिल जाती हैं। साधु के घर के तोता मैना राम राम सुमरते हैं और असाधु के घर के तोता मैना गिन कर गालियां देते हैं। धूम कुसंगत कारिख होई, अलिखहु पुराण मंज मस सोई। सोय जल अनल अनिल संघाता, अहोय जलद जग जीवन दाता। कुसंग के कारण धुआं काली कहलाता है, वही धुआं सुसंग से सुंदर स्याही होकर पुराण लिखने के काम में आता है, और वही धुआं जल अग्नि और पवन के संग से बादल होकर जगत को जीवन देने वाला बन जाता है। मंगल भवन मंगलहारी, तब से दशरथ अजर बिहारी। बोल सियापत रामचंद्र शंकर माँ।